जो पुण्य है वो है शयन क्या है आप लोगों के मन में जिज्ञासा होगी शयन भी कैसे पुण्य हो सकता है शयन भी कैसे हो सकता है? को, कहा पुण्य का कारण है नींद लेना पुण्य का कारण कैसे है हम तो जब बच्चे सोते हैं तब तो उसे यह कह कहकर जगाते हैं कि क्या कुंभकरण की, की तरह क्या कुंभ तरन कुंभकरण की तरह सोया है भोर हो गई अब तो क्या हो जा जग जा जा जग अब तो उठ ऑफिस जा, जाने का टाइम हो गया स्कूल जाने का टाइम हो गया है वगैरह वगैरह कह कहकर हम जगाते हैं पर श्रमण भगवान महावीर स्वामी फरमाते हैं कि सोना भी एक पुण्य है सोना भी एक पुण्य है वो कैसे जैसे हम रात को जब सोते हैं तब एक बेहोशी छा जाती है और वो बेहोशी हमारे दर्शन कर्म का प्रदर्शन करती है उसका एक भेद है निंद्रा आपने कभी कर्मों के बारे में पढ़ा है कर्म प्रकृति के तीन भागों में थोकड़ा आता है छोटा ठोकड़ा ज्ञानवरणीय दर्शनवर्णय वेदनीय मोहनीय आयुष्य नाम गोत्र हमारे कर्मों का जो बायोडाटा है उस पर कर्मों का ठोकड़ा लिखा है कि जैसे जो आपने पूर्व भाव में इस भाव में जो कर्म किए हैं वो कर्म आपके क्या होते हैं उदय में आते हैं उसे कहते हैं कर्म और उस कर्मों की जो अलग अलग प्रकृतियां हैं उसे कहते हैं कर्म प्रकृति तो कर्म प्रकृति में दर्शनावरणीय कर्म में निंद्रा भी एक भेद है निंद्रा निंद्रा प्रचला प्रचला वगैरह आदि जैसे व्यक्ति सोता है तो वो भी निंद्रा के भेद में आता है जैसे हमारे यहाँ पे जो एक फलानी बाई है उसे सा जब प्रवचन देते हैं तब क्या आ जाता है? तो ये उसकी गलती, उसके कर्मों का क्या है साहब कर्मों का उदय है क्या है कर्मों का उदय है जैसे ही प्रवचन सभा में बैठते हैं और महाराज साहब फरमाते हैं और उस बहना को या उस भाई को क्या आ जाती है नींद आ जाती है कि जैसे ज्ञानी भगवान ज्ञान की बात बता रहे हैं और इतना निकट आ गए हैं परंतु फिर भी कानों से हृदय तक बात नहीं पहुंच पाती अपने कर्मों के गणित को समझा इस कर्मों के गणित को समझा कि जैसे व्यक्ति घर से निकलकर तैयार होकर भवन तक पहुंच गया पर जैसे ही भगवान कुछ बात बता रहे हैं पर वो बात समझ में आई नहीं एक बार की घटना है एक बार महाराज साहब प्रवचन फरमा रहे थे और एक व्यक्ति रोज नींद लेता था तब जयेश भा को बोला कि थोड़ा सा भोजनशाला से नमक और शक्कर लेकर इस बाई के मुंडे में

आने पचे थोड़ा सा नमकीन और हाँ, तो इस इस तरह की घटना एक व्यंग रूप में ली गई है परंतु बहुत सारे लोगों को आपको पता है यहाँ पर क्या आ जाती है, आ जाती है। अब हम चर्चा करते हैं कि निंद्रा पुण्य का कारण कैसे है परमात्मा फरमाते हैं कि जब व्यक्ति सुबह से शाम तक काम करता है सुबह से शाम तक अपना व्यापार करता है દોડ ભાગ કરતા હે ઓર શારીરિક ઓર માનસિક ક્યા જાતી હે થકા ના જાતી હે અન એ સુધી આપડે અગર કોઈ જીવોને અગર સાતા ઉપજાય છે તો ત્યાં સુધી આપણો શયન સુ થઈ જાય છે 14 નંબર નો પુણ્ય થઈ જાય છે એટલે જ કે એક વ્યક્તિના માટે તમે અગર સુવિધા ઉપલબ્ધ કરી દો તો એ તમારો સુ થઈ જાય છે મુક્તનો પુણ્ય થઈ જાય છે अगर तमे एवा व्यक्ति ने तमे अगर कोई चादर पाटला चादर गादी कंबल ऐसी अगर चीजें आप उनको देते हो तो ये आपके शयन पुण्य के अंतर्गत पुण्य होता है बहुत सारे लोगों को देखते हैं कि दवाई खाकर भी क्या नहीं आती है नींद नहीं आती ऐसे समय में अगर किसी को अगर धर्म जागरणा कराओ अगर धर्म का पाठ सुनाओ तो उसे अगर नींद आ जाए तो वो अपने शारीरिक और मानसिक थकान से अगर दू, दूर हो जाए थकान अगर उसकी दूर हो जाए तो यह भी किसका कारक है बंधुओं पुण्य का कारण है याद आता है इतिहास के झरोखे में एक श्राविका जेनो नाम हो तो जयंती જયંતી શ્રમનો પાસિકા એ પરમાત્મા એકદમ પરમ શ્રાવિકા હતી હતી એને પાઠ પાટલા દે ને પુણ્ય નો સુખ કર્યો હતો અર્જન કર્યો હતો જે સાધુ ભગવાન માસ તપસ્વી છે બધા આઠમ પંદર

એનું નામ છે ધીરજ શું નામ છે મારા સાહેબ મારા પુણ્યમાં પુણ્યવાની બાંધી છે કેમ એને બધાને પ્રેરણા આપી કે જે સ્થાનક મોટા સ્થાનક છે એ સ્થાનકમાં એક એકદમ અચ્છાવાલા અચ્છે ક્વોલિટી કા અગર તું અગર સાતાગારી અગર તું અગર પાટા પાટલા અગર તમે દે છો તો તમે એ એના ઉપર અગર કોઈ મા સતીજી બેઠે છે એના ઉપર પ્રવચન ફરમાય છે એના ઉપર સોયે છે તો એ બધો જ પુણ્ય તમારા ઝોલીમાં જાય છે એક મારા સાહેબ બધા લોકોને પ્રેરણા આપીને એને મહારાષ્ટ્રમાં હું જોયું છી દેખા હે મેને कि वहां पर छोटे से छोटे गांव में छोटे से छोटे गांव के नासिक पूना बंबई और छोटे-छोटे गांव में श्रीरामपुर, शिरडी लाँव वैजापुर बहुत सारे गांव, सिन्नर ऐसे जो गांव है वनी डिंडोरी मैंने हर जगह देखा है कि वहां पर श्री धीरज मुनि जी महाराज की प्रेरणा से हर जगह पर पाटे पहुंचाए गए हैं क्या पहुंचाए गए हैं पाटे पहुंचाए गए हैं ऐसी महान पुण्यवाणी का बंद उस संत ने बांध लिया उन्होंने सिर्फ अनुमोदन किया श्रावकों ने वहां भिजवाया ये सारा क्या सारा क्या है शयन पुण्य के अंतर्गत आता है तमेपन तमारा जीवन में एवं संकल्प रखो कि मारा मैं

કરોડો રૂપિયા દાન ભલે નથી કરી શકીએ સ્થાનક વગેરે બનાવવાનું બધું મોટું મોટું કાર્ય હાથ મેં લેવાનું પરંતુ આપણે આપણા જીવનમાં એક સંકલ્પ લેવું જોઈએ કે અગર ટોલીગંજ ને કલ અગર નયા ભવન બનતા હે અગર વાહ પર કભી આવશ્યકતા હે તો હું મારા તરફથી સ્વામીને એક પાટલો પાટલો આપીશ ત્યાં પાટલાના ઉપર સાધુ ભગવાન સ્વાધ્યાય કરશે शयन कर से संथारो कर से तप कर से त्याग कर से ए बद्धोज मारा झूली मा इनु सुजा से पुण्य जा से आणि आपणे पुण्य चर्चा करे छे तो पुण्य चर्चा करता करता पुण्य कैसे होता है उसके बारे में तो भी तो अपने को जानना पड़ेगा कि मारा सा पुण्य पुण्य तो करते हो पर पुण्य कैसे होता है तो पुण्य पाट पाटला मारा साथ को संथारा अगर ऐसी चीजें अगर हम देते हैं तो भगवान को हम साता उप जाते हैं उनके साधना साधना के मार्ग पर हम अगर सहभागी बनते हैं तो ये बदोज पुण्य अपने अपने लागे छे तो आजे तमे पण बद्दा मन में संकल्प करजो कि हूँ मारा जीवन में मा एवी एक तो भी पाटलो पाटलो वोरावी અને પુણ્યનો શું કરીશ બંધા કરીશ ઉપાર્જન કરીશ કુ મારા જીવન તો ਇਸ તરહ સે હોતા હે પુણ્ય કા અર્જન શયન પુણ્ય તમે બધા જોયું હશે કે અમીર સે અમીર ઘર કે જો લોગ હોતે હે ઉને દવાઈ લેકર ભી ક્યા નહી આતી હે નીંદ નહી આતી હે મારા સાબ હે બડા સા બંગલા હે उस पर इतना बड़ा मेरा स्पेशल बेडरूम है और मेरे बेडरूम में मेरा खुद का अकेले का बेड है इतना बड़ा गादला है सब कुछ अच्छा है पर मारे साथ जा सुधी हूँ सुबह माटे जाऊ चू तो मारी आग लगती नहीं नींद आती नहीं ये मारे सबसे बोटो प्रॉब्लम छे डॉक्टर ने पन कहो तो डॉक्टर कहे छे हवे तमारी उम्र थई गई हवे तो एवोज एहु चाल से पन मारा सा अतरे हूँ सु करूँ तो एक बार एक गांव में एक राजा के साथ ऐसा ऐसी बात हो रही थी कि उसके बहुत सारी फैसिलिटी थी और उसको नींद सभी को दिखा दिया ज्योतिष को दिखा दिया हकीम को दिखा दिया डॉक्टर को दिखा दिया वैद्य को दिखा दिया पर नींद नो गए पत्तो न थी हम करे तो राजा एक रात्रि एवज भ्रमण करवा निकलो शू कर ભ્રમણ કરવા માટે નીકળ્યો અને એને જોયું કે એક જો લકડહારો છે લકડા લકડહારે કો કે કહેતે ગુજરાતી મે કઢિયારો એ કઢિયારો જો છે ના એકદમ પથ્થરના શિલા પર આરામથી સુતો હતો શું કરતો હતો સુતો હતો રાજા એને જોઈને વિચાર કર્યો કે એના પાસે તો ગાદલો નથી કઈ નથી પણ એ કેટલી મસ્ત આરામ સુ સુ કરે છે નીંદ લે છે लकड़ हारे उठ्यो एने राजा ने पूछो कि भाई तमे इतना सरस रीते तमे केम सोओ छो तुम्हें इतनी अच्छे से मीठी मीठी नींद -मीठ कैसे आ रही है तो लकड़हारा कहे छे कि राजन हूँ सवार सुधी अंधकार सुधी शू सु करू छु मेहनत करू छु अनि मेहनत करता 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 मने राते हो एव पड़ू अनि मने तत्काल सुवाई जाए મને નિંદળ આઈ જાય છે રાજન કહે છે કે ભાઈ મુજે ભી એક રાત કી નીંદ ક્યા કર દે દિલા દે મુજે ભી તરે જેસે નીંદ ચાહિયે કઈ રાતે હોગી મેં આ મેં सोया નહીં એસે બિસ્તર પર પડતા તો હું પર આગ લગાતા હું પર પક્કી નીંદ આતી નહીં કેવ લખડહારો કહે છે એટલી વાત તમે પર મારા સાથે કાલે ચાલો तो एक बन एना साथे जाए थे पूरा दिन भर काम करे छे, और एने सरस पहली बार पहली बार मतलब कई दिनों का जो सोया हुआ था रात मतलब कई दिनों से जागा हुआ था राजा उस दिन जैसे उस उस पत्थर पर ऐसे पड़ा अचानक क्या गई नींद आ गई तो एक कवि कहे छे कोई कारण होगा कोई कारण होगा एक झोली में फूल भरे हैं एक झोली में काटे कोई कारण होगा हो कोई कारण होगा तेरे बस में कुछ भी नहीं है बांटने वाला बाटे कोई कारण होगा हो कोई कारण होगा एक झोली में फूल भरे हैं, एक झोली में काटे कोई कारण होगा तन का बिस्तर मिल जाए पर नींद को तरसे नींद तन का बिस्तर मिल जाए पर नींद को तरसे नींद काटो पर सो कर भी देखो काटो पर सो कर भी देखो मन को आए चेन कोई कारण होगा ओ कोई कारण होगा एक झोली में फूल भरे है एक झोली में काटे कोई कारण होगा तेरे बस में कुछ भी नहीं है बांटने वाला बाटे कोई कारण होगा कोई कारण होगा कारण ये आपने आपने कर्मों ना सोचे बंदूओ कारण से जे व्यक्ति दर्शनावर्ण्य कर्मना अत्याधिक बंद करेला हसे एने नींद आउसे नहीं एटला माटे કર્મોને જાણવાની શું કરવું પડશે હું મારા જીવનમાં જ્ઞાનાવરની કર્મો બંધન તો નથી કર્યું હું મારા જીવનમાં દર્શનાવરની કર્મો બંધન તો નથી કર્યું એના માટે મને શું નથી આવતી નીંદ નથી આવતી તો એ જ પ્રકારે તીર્થંકર પ્રભુ જ્યાં સુધી એ આપણે જન્મ મહોત્સવ કલ્યાણક લઈ જાય છે એક વેક્રીય લબ્ધિ આધારે એક નાનકડો શિશુ એના માતાના પાસે રાખે છે અને એના માતાને તીર્થંકરના મમ્મીને મા ત્રિષ્ણાને एक नींद आपे छे एनु नाम छे अवस ए का एन नींद मा नींद जारे आपे छे ए माता गहरी नींद मा जाये छे एने का खबर पड़ती न थी कि बालक क्या छे क्या है कुछ नहीं और वो मेरु पर्वत पर बालक को ले जाकर बालक का क्या करते हैं जन्म अभिषेक मनाते हैं और जन्म अभिषेक मना कर वापिस बालक को अपने के पास रख कर उनकी नींद जहां से आए हैं वहां पर चले जाते हैं ऐसी मतलब तीर्थंकर की माता को भी क्या होती है कुछ क्षण के लिए दी जाती है एक बार एक ज्योतिषी के पास में मुगल का राजा आता है घटना है तेरा सौ के लगभग की उस समय में तुर्क मुगल नस्ल का एक राजा जिसका नाम था तेमूर क्या नाम था तेमूर जैसे अप, अपना भारत में कोई औरंगजेब आए थे कोई अकबर आए थे कोई दिवस मुगला शाह, कोई शाह क्या कोई क्या महिमायु अलग अलग तरह के मुगल जब हमारे भारत में आए तो उन्होंने भारत को अक्सर लूटने का ही क्या किया है काम किया है तो कहते हैं तेरह सौ के लगभग हमारे भारत में एक तुर्की उसका नाम क्या था तेमुर तैमूर जब भारत आया तब उसने ज्योतिषी को पूछा कि तुम ज्योतिषी लोग कहते हो कि सूर्योदय के समय उठना चाहिए सूर्योदय के पहले उठना चाहिए तो भाग्यशाली होते हैं मैं तो दस बजे के बाद उठता हूँ क्या कहा मैं तो दस बजे के बाद उठता हूँ तब ज्योतिषी कहता है कि भाई तू दस बजे उठे यही तेरा क्या है ब्रह्म मुहूर्त है क्या कहते हैं तो दस बजे उठे यही तेरा ब्रह्म मुहूर्त है वो तो कुछ नहीं समझता पर आपसे कहना चाहती हूँ उसका ब्रह्म मुहूर्त में उठकर भी क्या नहीं है मतलब नहीं है परमात्मा श्रमन भगवान महावीर स्वामी फरमाए थे कि एवा जे व्यक्ति छे पापी व्यक्ति सूता ही क्या है भला है और धार्मिक व्यक्ति जगता ही क्या है भला है तो परमात्मा ने कहा है है सुत्ते वा जागर माने वा अर्थात एक श्रावक का कर्तव्य है कि पहले वो मिथ्यात्व से दूर हो गया अर्थात तमे बद्धा ने नवकार मंत्र आवी गयो तमने बद्धा ने अहिंसा परमो धर्म नी तमने बद्धी सुख थई गी छे खबर थई गी छे एटले तमने एक गुरु बनावेला छे अरिहंत मेरे देव ये तम ये आप लोगों के माइंड में पूरा क्या हो गया है बैठ गया है आपका मिथ्यात्व दूर हो गया आपका सम्यकत्व जग गया तब कहीं जाकर आप इस दहलीज पर चढ़ पाए हो तो ये जानना इस बात को बड़े गंभीरता से अपने अपने रुमाल को बांध लेना कि मारो सम्यकत्व सूत है ये लुछे जागी गयो छे હું અત્યારે મોહ મિથ્યાત્વમાં નથી હું હું કોણ છે હું હું છું છું અને દિવસ મોટી નથી પણ હજી પરમાત્મા છે કે શ્રાવક કા કર્તવ્ય હોતા હે કે અતિત પ્રતિકમન કરે વર્તમાન માં કરે અને ભવિષ્યમાં પ્રત્યાખ્યાન કરે તો તમે બધા અતિત પ્રતિકમન તો કરો છો

तो अतीत का प्रतिगमन वर्तमान काल के प्रत्याख्यान और भविष्य के प्रत्याख्यान मत, मतलब आगे भी किसी भी किसी पाप को पापों का में सेवन नहीं करू और प्रत्याख्यान में आता है कि आहार शरीर उब, आहार शरीर उपाधि पचकू पाप अठार आहार शरीर उपाधि पचकू पाप अठार मरु तो ओसरे ओस्त्र કોઈને કદાચ અગર નથી ખબર છે તો મને કહીજો હું એમને એક જરાકસ નો કાગજ બનાવીને એને બધાને આપીશ કે આપણે જ્યારે નીંદ લે છે આપણે જયારે સોએ છે पहले ये, एक छोटो सो बोल ये, कि अगर अगर मैं सोते सोते हुए भी अगर जागते हुए सोता हूँ तो मेरा कल्याण संभव है मेरा कल्याण पॉसिबल है मैं अपने जीवन में कल्याण कर सकता हूँ तो बदी खबर से કે આજે દુનિયામાં એટલા બધા લોકો છે કે રાત્રિમાં સોયે અને સવારમાં જગે તો જગતા નતી એ તો રાત્રિમાં ક્યારે એના પ્રાણ નીકળી ગયા એની ખબર નતી પર પરમાત્મા આપણે ચોથા પુણ્યના અંતર્ગતે સમજાવેલું છે કે આપણે રાત્રે સોવાત ના પહેલા એક પ્રાર્થના કરવું જોઈએ કે સંસારમાં જેટલા પણ પાપ છે જેટલા પણ કાર્ય છે એને હું શું કરું છું એનો ત્યાગ કરું છું અનજાગૃત અવસ્થામાં સો છું મતલબ આપણે સોના બી અપના કે હો જાયગા પુણ્ય હો જાયગા પણ એને આપણે શું કરવું જોઈએ પચકન લેવું જોઈએ અગર તમે પચકન નથી લેતા તો તો ઉપયોગ થવાનું નથી એને આપણે આપણે બધા જ મારા સાહેબ હો યગ્રસ્તી હો સભી કે લિયે એક થી શું છે સાહેબ એક હી નિયમ હે કી જાગો तो भी ऐसे जागो कि धर्म जागरणा में जागो और सो तो ऐसे सो कि धर्म जागरणा में सो सो तो ऐसे मत सो कि घोड़े बेचकर सो बहुत सारे लोग तो ऐसे होते हैं कि जिनको नींद से इधर से उधर भी रख दो तो इन्हें खबर पड़ती न थी मां पूछे थे कि हूँ काले क्या शाम को मैं किधर था मुझे मालूम नहीं तो ऐसे गधे की तरह सोना नहीं है परमात्मा ने कितना विस्तृत हमें हर चीज का हमें ज्ञान दिया है कि बोलो तो कैसे उठो तो कैसे सो तो कैसे खाओ तो कैसे इन सारी बातों को आपके सामने लाने के लिए आ रहा है पर्व ए पर्व प्रदूषण मा मारा बहनों मारा भाइयों बदा कर जो नवकार मंत्री आराधना करजो कारण कारण मार्च एंडिंग आए चे, भाई अगर, अगर मा तो इन्होंने फाइन, फाइन मार्च एंडिंग तक अगर अपना पूरा डाटा साल भर का नहीं दिया तो योगेश क्या देना पड़ता है टैक्स लगता है फाइन लगता है पैसे भरने पड़ते हैं તો મે નહીં ચાહતી કે આપકો વાપીસ પર્યુશન કે બાદ ખોલે આપકો વાપીસ ટેક્સ દેના પડે નહીં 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 હે પ્રદુષણ વધારે આપણે શું કરવું છે નવકાર મંત્રનો જાપ કરવું છે કારણ કે એ કેવલ નહીં હે આપણે કરવાનું શું થવાનું છે ડાટા બેસવાનું છે અને જ્યાં સુધી વિદ્યાર્થીની પરીક્ષા આવે છે એ ત્યાં સુધી વિદ્યાર્થી મસ્તી કરે છે टीवी જોએ છે કે નઈ નઈ બેટા તું ટીવી દેખ લો બચ્ચા શું બોલેગા મમ્મા કેસી બાતે કર રહે હો અત્યારે કાલે મારો एग्जाम છે અને આજે તો મને કિતા ખોલવોને બદો જોવું પડશે મને દેખું જ પડશે કારણ કે આજે બસ એક જ દિવસ બાકી છે કાલે તો સવારે 9:00 વાગે મારો પેપર છે તો એ વિદ્યાર્થી કોઈ દિવસ કાંપાસ કરે નથી અને એ જ પરીક્ષાનો ટાઈમ एज परीक्षा नो टाइम एज मार्च एंडिंग नो टाइम तुम्हारा बनavelu छे पर ए ए तुमने सु करवु पड़से जयश्री बहन क्या केवल की दादी क्या करना है क्या करना आ जाप करना है त्याग करना है निंदा नहीं करना है ज्यादा से ज्यादा मौन करना है ज्यादा से ज्यादा संतों की सेवा करना है धर्म जागरणा क्या करना है इन दिनों में धर्म जिनसे अपना नहीं जमता है उनको मिच्छा में दुग्डम करके उनसे मोन हो जाए हम ज्यादा से ज्यादा नवकार ज्यादा से ज्यादा शील व्रत का पालन ज्यादा से ज्यादा तब कम देखो कम बोलो कम सोचो और केवल बस नौकर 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 नौकार नौकार तू मारो भाई तारी मारी गी सगा है ना मतलब परमात्मा से क्या करना है प्रेम करना है